Good morning to all of you. Students, as we are going through the chapter part to modernization, we have discussed about the major reforms, in which we have discussed about the administrative reform. And today we are going to find out constitutional reforms, and today we are going to find out constitutional reforms as well as the educational reform. So, constitutional reforms, the Meiji constitution was based on restricted franchise and created a diet with limited power. Diet means that they were inspired with the Germany, and what the system this diet had the limited power, and the prime minister formed the cabinet at that time. In year 1899, the PM ordered that only the generals and the admirals could become ministers. And this point is one of the most important point related to this topic. हुआ क्या कि जब PM ने ये announce किया कि only the generals and admirals could become the ministers, it means it was directly strengthening of military. And due to the strengthening of military, the expansion of territory was started in Japan. And due to this, we have seen that the war had been occur during the year 1894 to 95 with China, and China was defeated by the Japan, as well as a large territory of China was captured by Japan. Similarly, the result is that in year 1905, China also defeated the one of the largest country, Russia. But ye dono fact, dono jo victory thi Japan ki, it was appreciated और एस्टोनिश द वर्ल्ड. चाइना के जो लोग थे, दे वर थिंकिंग अबाउट दैट हाउ इट बिकम पॉसिबल दैट द जापान डिफीटेड द चाइना. सिमिलरली सेम थिंग वाज हैपन इन रशिया आल्सो. नाउ विद द टाइम पीरियड, इट हैज बीन सीन दैट द जापान वांट टू मॉडर्नाइज, एंड द वेस्टर्नाइजेशन एंड ट्रेडिशन, व्हेन वी टॉक अबाउट इट, सो जनरली द डिफरेंट पीपल हैव द डिफरेंट व्यूज about this modernization. Some of them were in favor of the western culture, ke jo Japanese log hain wo sab western culture ko use kare. Aur kuch aise bhi log the jo is favor mein the ki hame apne hi culture ke sath, yani ki jo unka particular jo culture hai, us culture ke sath hi chalna chahiye, na ki Japanese culture, na ki western culture ke sath. इसमें कुछ थिंकर्स हैं, उनके बारे में हम बात करते हैं. इनमें कुछ थिंकर्स हैं, उनके बारे में हम बात करते हैं. जैसे फुकुजावा युकिची, ही वाज अ लीडिंग मेजी इंटेलेक्चुअल, एंड ही हैड गिवन द थॉट दैट द जापान मस्ट एक्सपेल एशिया, कि मतलब जापान का जो एशिया वाला शैडो है उससे उसे बाहर निकलना चाहिए और उसे अपने आप को मॉडर्नाइज करना चाहिए. क्योंकि उस समय का ये थॉट चल रहा था कि जो यूरोपियन कंट्रीज है और अमेरिका है, they are more civilized, and we should मतलब Japanese, we should follow the same pattern to modernize our country. और इसको favor किया फुकुजावा युकिची ने. और एक थे मियाके ससुरी, तो इनका ये मानना था कि किसी भी कंट्री को जो है अपने कल्चर को और अपने जो बिलीव हैं उनको नहीं छोड़ना चाहिए. एंड ही वॉज नॉट फेवर in the westernization, so that's why he had given the thought that to devote oneself to one's country and the world. Similarly, ek aur person hai Ukei Imoiru, he was a leader of popular rights movement, and he admired the French Revolution. Aur ye jo the, ye democratic constitution ko democratic कॉन्स्टिट्यूशन को फेवर करते थे. और ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन से जो बहुत ज्यादा एक्सपायर थे, इसके पीछे रीजन था लिबर्टी, लिबर्टी फ्रैटर्निटी एंड इक्वालिटी. दीज आर दी थ्री थिंग्स, और यू कैन से दैट द स्लोगन्स दैट हैड बीन केम आउट विद द फ्रेंच रिवॉल्यूशन. जो एमोरी थे वो भी इससे बहुत ज़्यादा इंस्पायर थे, और वो इस चीज़ को फेवर करते थे कि जो है सोसाइटी जो है वो इस इन तीनों सिद्धांतों पे बेस्ड होनी चाहिए.
और इसलिए ये फेवर करते थे कैसे डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन को। तो हम क्या देखते हैं कि एक अलग अलग व्यूज या अलग अलग जो एस्पेक्ट्स हैं वो निकल के आते हैं जब हम बात करते हैं कि जापानीज लोगों में से कुछ लोग ये थे जो वेस्टर्नाइजेशन को फेवर करते थे, जबकि कुछ लोग कैसे थे ट्रेडिशनल थिंकिंग को फॉलो करते थे, पर साथ में वो अपने आप को मॉडर्न करना चाहते थे कि जो भी पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं वेस्टर्न कंट्रीज की उनको एक्सेप्ट करना चाहिए, पर हमको अपने देश के साथ जरूर जुड़े रहना चाहिए। तो ये व्यूज देखने को मिलता है। और जैसा कि हमने शुरू में देखा कि जापान की जब मिलिट्री स्ट्रेंथनिंग होती चली गई तो रिजल्ट ये हुआ कि जापान डिफरेंट टाइप ऑफ वार में इन्वॉल्व होता चला गया। रिजल्ट ये हुआ कि जापान अपने एक्सपेंशन की पॉलिसी को लेके इतना ज़्यादा एग्रेसिव हो गया कि उसने जो है वर्ल्ड वार तक में पार्टिसिपेट किया। जब वर्ल्ड वार में दो ग्रुप बने, एक्सिस पावर और अलाइड पावर, तो एक्सिस पावर को सपोर्ट किया जापान ने जो कि एक्सपेंशन चाहते थे अपनी टेरिटरीज का, और रिजल्ट ये हुआ कि जापान वॉज बैडली डिफीटेड बाय द अलाइड फोर्सेस। उसमें जो सबसे चर्चित घटना रही है वो ये रही है कि जब अमेरिका ने जापान के दो शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पे एटम बॉम्ब गिराया तो जापान की बहुत बुरी स्थिति हो गई। फिर भी जापान ने अपनी स्थिति को सुधारते हुए दोबारा कमबैक किया, और कमबैक करने के लिए उसमें कई रिफॉर्म्स भी किए। यहाँ पे मेंशन है, हम उसी को अब आगे देखने जा रहे हैं कि पॉलिटिकल रिफॉर्म्स और सिविल सोसाइटी मूवमेंट्स, और सेकंड होगा इकोनॉमिक रिफॉर्म। तो सिंपली अब पॉलिटिकल रिफॉर्म्स में ये रिफॉर्म्स हुआ कि जो कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम हुआ दोबारा 1945 के बाद से, उसमें एक नो वॉर क्लॉज इंडिकेट किया गया जो कि आर्टिकल नंबर 9 के थ्रू डाला गया जापानीज कॉन्स्टिट्यूशन में, आर्टिकल 9। अब क्या हुआ कि जापान जो है अब इस पॉलिसी में आ गया कि अब वो कभी भी मतलब वार में इन्वॉल्व नहीं होगा। तो इट वॉज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टेप दैट हैड बीन टेकन बाय द जापानीज गवर्नमेंट और द पीपल। सिमिलरली इट हैज बीन सीन दैट द वुमेन्स हु वर पार्टिसिपेटेड enthusiastically in each and every movement, they were still not have the right to vote, and later on the women got the right to vote in year 1946. And similarly the another thing is the dismantle of monopoly houses. Now when we talk about the economic reforms, so aise kaun se economic reforms the jo kiye gaye? सिंपली इकोनॉमिक रिफॉर्म्स वही है जो हमने पहले देखे थे, उसी को थोड़ा इम्प्रूव किया गया। एग्रेरियन रिफॉर्म में वही दोबारा लैंड को जो है मेजर किया गया ताकि टैक्सेस का जो कलेक्शन है वो प्रॉपर वे में हो सके, ऐसा ना हो कि किसी को बहुत ज़्यादा पेमेंट करना पड़े और जो लैंड है उसको मोर और भी अच्छे से यूटिलाइजेशन किया जा सके। तो ये एग्रेरियन रिफॉर्म्स किए गए जापानीज के थ्रू। सिमिलरली इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स एंड क्लोज वर्किंग ऑफ स्टेट एंड इंडस्ट्री, this also we have discussed in the previous class. Now pressure group was found in the against the industrial pollution, that we have seen that due to the industries pollution was very common threat to the environment, that had been need to take some step to reduce the pollution. To iske liye bhi pressure group jo hai frame kiye gaye. Korean and Vietnamese war, now it had been ended. और जो सबसे इम्पॉर्टेंट घटना घटी इकोनॉमिक फॉर्म में वो पड़ी बुलेट ट्रेन का इंट्रोडक्शन, जो बुलेट ट्रेन जिसके लिए जापान फेमस भी है, दैट वाज इंट्रोड्यूस्ड इन ईयर 1960। और फर्स्ट टाइम ईयर 1964 में टोक्यो में ओलंपिक्स किए गए। तो ओवरऑल हम ये देखते हैं कि जापान ने अपनी स्थिति को बेहतर करने के लिए 1945 के बाद से कई रिफॉर्म्स किए, और उन रिफॉर्म्स के आधार पर ही उसने अपने आप को मॉडर्नाइज किया, अपनी इंडस्ट्रीज को बेहतर बनाने के लिए, अपने जो एनवायरनमेंट है उसको भी नीट और क्लीन बनाने के लिए जो है डिफरेंट टाइप के जो स्टेप थे वो उठाए गए, और साथ ही साथ इकोनॉमी को और भी स्पीड देने के लिए जो बुलेट ट्रेन जैसा सिस्टम है उसको भी इंट्रोड्यूस किया, और वर्ल्ड में अपना एक प्लेस दोबारा लेने के लिए टोक्यो में जो ओलंपिक्स हेल्ड किए गए वो कंडक्ट कराया गया।
So overall, that was. Now we have some question here. The question number one is, how long did shoguns of the Tokugawa dynasty rule over Japan, and how did they run their rule? Second is, discuss how daily life was transformed as Japan developed. So these are the two questions you have to do in your notebook. Thank you.